राजधानी दिल्ली रे बढ़ुथिबा वायु प्रदूषण को रोकिबा पई सरकार एबे नुआ उपाय नैछंती। कृत्रिम वर्षा अर्थात क्लाउड सीडिंग माध्यम प्रदूषण कमाइबार प्रयास आरंभ होइछि। आसंता 29 तारिख में दिल्ली रे प्रथम कृत्रिम वर्षा हेबार संभावना रही। गतकाली बुराड़ी अंचल में आईआईटी कानपुर विशेषज्ञ दल यार सफल परीक्षा करिसेंती। ए वर्षा वायु रे थिबा क्षतिकारक कणिका को धरी प्रदूषण ह्रास करिबो। ए प्रकल्प पई दिल्ली सरकार 3.21 लाख टंका व्यय निर्धारण करिसेंती। पूर्व मौसुमी परिस्थिति अनुकूल नथिबारु विलंब होइतिला। दिल्लीर वायु गुणवत्ता सुधार पई ए प्रयास एक ऐतिहासिक पदक्षेप बोली मने करा जाउछि। ब्यूरो रिपोर्ट, JBR समाचार।